आज मैं सिर्फ एक कलम से बनाऊंगी मार्केट जैसा तेल वाला डब्बा, जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इस तरीके से जैसे होता है ना, तेल हम लोग निकालते तो साइड साइड गिर जाते, बार बार कपड़ा से पोंछने का झंझट रहता है, कपड़ा भी गंदा हो जाता है। तो इस तरीके से एक पेन लेना है, उसके बाद ना 2 इंच के बाद इस तरीके से कट करना है बीचों बीच, जैसे मैं कट करके दिखाती हूँ। चाकू को गर्म कर लेना है, उसके बाद कट करना है। बहुत ही मस्त हमारा डब्बा बनकर तैयार होता है, बिल्कुल साइड साइड नहीं गिरता। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। इसी नाप से ये ढक्कन को भी छेद कर देंगे, जैसे मैं कर रही हूँ। ये देखिए, बस इस तरीके से करना है। उसके बाद थोड़ा सा ढीला हो रहा है ना, थोड़ा सा फेविक्विक दे दीजिए। मेरा तो वैसे सेट हो गया अच्छे से। उसके बाद लगा दीजिए। ऐसा वाला होता है ना, किचन में सब यूज करते हैं, लेकिन मार्केट से क्या ज़रूरी खरीदना है। इस तरीके से कबाड़ से जुगाड़ मैंने बना लिया, बहुत ही अच्छे से सेट हो गया। ये बिल्कुल नहीं साइड से गिर रहे हैं ना। कमाल का आइडिया, तो ज़रूर आजमाइएगा। बाय।